लोगों का स्वागत है आप सभी का हमारे नई व्लॉग में। तो आज हम जाने वाले हैं ट्रेन चलाने के लिए। इसलिए हम अपनी जेड एक्सटेनर को ले जाते हैं रेलवे स्टेशन के लिए। तो हम पहुंच जाते हैं रेलवे स्टेशन के लिए जहां आती है ट्रेन। तब ट्रेन में आने का थोड़ा टाइम लगेगा तो हम जाने लगते हैं ऊपर से देखने की ट्रेन आ रही है क्या नहीं आ रही है। तो हम देखते हैं तो ट्रेन आ रही होती है। तो फाइनली ट्रेन आ चुकी होती है। तो अब बारी है इसे चलाने की। तो हम अब इसमें बैठ जाते हैं। तो हम इसे अब चलाने लगते हैं। तो शुरू शुरू में लग रहा होता है कि ट्रेन चलाना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन ये तो बहुत आसान था। तो कमेंट बताना ट्रेन कैसे चला रहे हो। ऐसी और गेम व्लॉग देखने के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब और लाइक।